रहमतुल्लाहि व बरकातहू हम सब मुसलमान ये बात बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि अल्लाह सुबहाना तआला का कलाम कुरान मजीद ये वो किताब है कि जिसको हमेशा हम जब भी पढ़ें तो उसको समझ कर पढ़ें इसकी वजह क्या है समझ कर क्यों पढ़ना चाहिए क्योंकि अल्लाह सुबहाना तआला ने इस किताब में हमें गाइडलाइंस दी हैं हमें कानून बताए हैं हमें अकाम बताए हैं हमें हुक्म बताए हैं अगर हम उन हुकम, उन उनकाम को अगर हम अपनी ज़िंदगी में कायम करके अगर हम उस पर अमल करेंगे तो सबसे पहले हमारी ये ज़िंदगी जन्नत बनेगी मरने के बाद की जो जो लाइफ है जो ज़िंदगी है वो तो हमारी ख्वाहिश है कि हम जन्नत में जाएं। मगर उस जन्नत में जाने के लिए हमें अल्लाह सुबहाना व तकाम को अपनी ज़िंदगी में कायम करके उस पर अमल करना पड़ेगा जब हम अमल करेंगे तो सबसे पहले हमारी ये जिंदगी जन्नत बनेगी हमारी ये ये जो जो ज़िंदगी है ये हमारी कामयाब बनेगी तो इसमें हमें चाहिए कि हम अल्लाह अल्लाह सुबाना तआला का जो जो कलाम है जो किताब है उसको हम समझ कर पढ़ें दूसरी बात यह है कि जो हमारे घरों में जो मौलवी हजरात आते हैं हमें उनसे भी गुजारिश करनी चाहिए कि वो तजवीद के साथ कुरान का जो हुक्म है चाहे रोज़ का एक हुक्म हो वो एक हुक्म बच्चों को ज़रूर सिखाए ज़रूर समझाए मैंने ये एक किताब मैंने कंपाइल की है कुरान के 224 सौ चौबीस अहकाम यानी कि 224 ट्वेंटी फोर कमांड्स ऑफ द होली कुरान इसके जो इनसाइड पेजेस हैं वो वो ये हैं कि जो जो हुक्म है यानी कि कमांड नंबर वन या कमांड नंबर टू या हुक्म नंबर एक उसके नीचे जो हुक्म है उसकी हेडलाइन रेड कलर में है इंग्लिश में और उर्दू में उसके बाद आयत का आ, आयत का रेफरेंस है उसके बाद फिर अरबिक में आयत है फिर उर्दू में तर्जमा और फिर इंग्लिश में तर्जमा तो ये मैंने आ, अल बकरा से आ, मैंने पचहत्तर अहमाम एक एक्सट्रैक्ट किए समरान से मैंने अट्ठाईस सूरह नसा से चालीस इस तरह मैंने कुरान के दो सौ चौबीस अहकाम की आ, की मैंने एक बुक मैंने कंपाइल की है और ये अगर आप आ, दिन में अगर इन इन आप अगर पाँच वक्त की नमाज़ें पढ़ते हैं नमाज पढ़ते हैं तो हर नमाज के साथ एक हुक्म को पढ़ लिया करें और इसको इतनी आसानी से इसको बासानी इसको इस तरीके से तरतीब दिया है कि आपको हुक्म समझ आ जाए और इसमें जो ट्रांसलेशन है वो मैंने उन ट्रांसलेटर्स को मैंने सेलेक्ट किया है मैंने उनका इंतखाब किया है कि जिनसे हमारे दोस्तों को कोई प्रॉब्लम नहीं है कोई मसला नहीं है इंग्लिश की जो है ट्रांसलेशन वो है यूसफ़ अली की और सही इंटरनेशनल की और उर्दू की जो है वो है जूनागढ़ी की तो ये ट्रांसलेशंस बड़ी इजी ट्रांसलेशंस हैं बड़ी आ, बड़ी बासानी जो है वो समझ आ जाती है तो मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि ये आप किताब लें या आप बुक लें और अल्लाह सुबाना व ताली के अहकाम को आज से ही समझ कर उसको पढ़ें उसको समझें और अपनी ज़िंदगी में उसको कायम करके उस पर अमल करें जजाकला ख़ैर असल वरहि वर्का